अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। इस टाइम जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये मक्खी चीनी नस्ल की 8 बकरियां हैं और इनके साथ मक्खी चीनी नस्ल के 3 ब्रीडर हैं जिनकी डिटेल कुछ इस तरह से। अगर इन बकरियों की बात की जाए तो इन 8 में से 7 बकरियां सेकंड टाइमर हैं, मतलब इससे पहले एक दफ़ा बच्चे दे चुकी, और एक बकरी फर्स्ट टाइमर है, अभी पहली दफ़ा बच्चे देगी। इन तमाम बकरियों को अभी क्रॉस हुए 1 से 1.5 महीना हो चुका है, मगर रेकमेंडेड यही है कि आप इनके साथ फ़िलहाल ब्रीडर रखें ताकि कोई बकरी फिर जाए तो दोबारा से क्रॉस हो जाए। माशाल्लाह तमाम बकरियां हेल्दी और एक्टिव हैं, अभी दूध दे रही हैं। फर्दर ब्रीडर अभी खीरे हैं, 1 से 2 महीने के अंदर दोंदे हो जाएंगे। हेल्दी और तगड़े हैं, बकरियां क्रॉस कर रहे हैं। अब आ जाएं इनकी कीमत की तरफ। आप कोई सी भी बकरी लें, आपको एक बकरी 45,000 के हिसाब से मिल जाएगी, जबकि ब्रीडर 85,000 85,000 के हिसाब से। परचेजिंग के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पर हमसे रब्ता कर सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।